इंडियन एयरफोर्स के हेलीकॉप्टर दिखने से लोगों में बना चर्चा का विषय। घाटमपुर कस्बे में मंगलवार को 4 से 5 हेलीकॉप्टर एक साथ देखे जाने से लोगों में चर्चा का विषय बन गया है। बता दें कि कस्बे में दूसरे पहर लगभग 3:30 बजे लगभग 100 फुट की ऊंचाई से उड़कर निकल रहे 4 से 5 हेलीकॉप्टरों को एक साथ देखे गए हैं। जिस वक्त यह हेलीकॉप्टर निकल रहे थे उस वक्त कुफाना देवी मंदिर के पास हेलीकॉप्टरों को देखने के लिए लोगों की भीड़ जमा हो गई और लोगों में चर्चा का विषय बन गया। कुछ लोगों का कहना था कि यह सभी हेलीकॉप्टर इंडियन एयरफोर्स के दिखाई दे रहे हैं। हालांकि इस विषय में जब अधिकारियों से बात की गई तो उनके द्वारा बताया गया कि उन्हें हेलीकॉप्टरों को लेकर किसी तरह की कोई जानकारी नहीं है। लोगों के द्वारा यह भी बताया गया है कि अभी कुछ दिनों पूर्व में भी इसी तरह क्षेत्र में हेलीकॉप्टर उड़ते हुए देखे गए हैं, जिसे लेकर लोगों में तरह तरह की चर्चाएं हो रही हैं।